हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम परवीन शेख है और मैं दिल्ली से आपके साथ जुड़ी हूँ। बाय प्रोफेशन मैं एक न्यूज एंकर हूँ और साल 2014 में मुझे पता लगा कि मैं थायराइड से पीड़ित हूँ और इसके बाद मुझे डॉक्टर ने यहाँ पर 50 mcg की एक टैबलेट डेली लेने के लिए बोली, जिसे मैं लगातार यूज भी कर रही थी। लेकिन उसके बावजूद लगातार मेरा वजन बढ़ रहा था, हेयर फॉल हो रहा था और साथ ही साथ मुझे स्किन की भी प्रॉब्लम्स हो रही थी। मेरे फेस पे पैचेस हो गए थे, जिससे मैं बहुत ज्यादा टेंस रहती थी। और थायराइड के साथ साथ कुछ वक्त बाद मुझे अस्थमैटिक भी हो गया था, अस्थमैटिक की प्रॉब्लम भी थी। जब भी मैं बात करती थी या लगातार 10 मिनट की भी, अब एक आधे घंटे का कोई मेरा न्यूज बुलेटिन होता था, उस दौरान भी अगर मैं न्यूज पढ़ती थी तो बीच में पढ़ने के बाद मेरी सांस फूलने लगी थी, जिससे मुझे काफी दिक्कतें हो रही थी और लगातार ये परेशानियां मैं यहाँ पर झेल रही थी। यहाँ पे जो डॉक्टर्स ने मुझे दवाइयाँ सजेस्ट की, वो दवाइयाँ भी मैं ले रही थी और लोगों ने जो मुझे घरेलू उपचार बताए वो भी मैंने किए, क्योंकि मैं हेयर फॉल से ज्यादा, यहाँ पे सबसे ज्यादा जो मैं परेशान थी वो था हेयर फॉल। और इसी दौरान यहाँ पर साल 2020 में मेरे फ्रेंड्स मनीष सोनी जी ने मुझे आईपल्स लेने के लिए सजेस्ट किया। उन्होंने कहा कि आप इसका इस्तेमाल करें प्रवीण जी, आपको रिजल्ट जरूर मिलेंगे। और कुछ ऐसा ही हुआ। लगातार 3 महीने तक मैंने आईपल्स जो था वो कंज्यूम किया और उसके बाद यकीन मानिए एक जादू ही हुआ है मेरे साथ, एक मैजिक हुआ है। ना सिर्फ मेरा थायराइड ठीक हो गया, उसके बाद मेरा वजन भी अब कंट्रोल में रहने लगा है और साथ ही साथ जो मैं हेयर फॉल की समस्या से जूझ रही थी वो समस्या भी मेरी सुलझ चुकी है। अब मुझे यहाँ पर साथ ही साथ जो मेरे फेस पे पैचेस हो गए थे वो भी अब ठीक हो चुके हैं और अब मैं काफी ज्यादा पहले से पॉजिटिव हो गई हूँ, क्योंकि जब मेरे को थायराइड हुआ था, हेयर फॉल हो रहा था, उसके बाद में नेगेटिव होती जा रही थी। लेकिन अब मैं यहाँ पे काफी पॉजिटिव हूँ और अपना काम भी काफी अच्छे तरीके से कर रही हूँ। थैंक यू।